गर्मियों का मौसम आ गया है, धूप भी बहुत तेज उग रहा है, इसलिए इधर हम पानी लगा रखे हैं चिड़ियों के लिए। इस गाछ पे भी देख सकते हैं, बोतल के काट काट के इसमें पानी डाल रखे हैं और हम रेडी कर रहे हैं डालने के लिए। पानी के लिए देख सकते हैं, बाल्टी में पालना है। और ये हम पंछियों के लिए हम जो भी हो सकता है हम हेल्प कर सकते हैं, क्योंकि धूप भी बहुत तेज़ हो रहा है। हमारे साथ ये हैं सब छोटे छोटे बच्चे। ये